Our today's topic is how Hitler came to power. Yesterday I was discussing this topic, so today I am going to start it again, how Hitler came to power. So first of all, elections were held in Germany in 1928, and in these elections Nazi party got 2.6% votes. 2.6% votes maine bola. In 1928 elections were held in Nazi Germany and Nazi party got 1928 was similar 2.6% votes. And again in 1932 elections were held in Germany and Nazi party got 37% votes. And was winner and became winner. In 1928 elections were held in Nazi Germany, Nazi party got only 2.6% vote. In 1932 elections were again held in Germany and this time Nazi party got 37% vote and became the winner. President Hindenburg called Hitler and he wanted to make him the Chancellor of Germany. Chancellor means Prime Minister. President Hindenburg called Hitler and he wanted to make Hitler the Chancellor of Germany. Chancellor means just like Prime Minister of Germany. But Hitler was not happy with this. President Hindenburg called Hitler in January 1933. January 1933 mein bulaya and he wanted to make Hitler Chancellor of Germany. Hitler was not happy with this. So, mysterious fire broke out in the parliamentary building of Germany in February. Mysterious fire in February 1933, mysterious fire broke out in the parliamentary building of Germany. And Hitler sent his enemies to concentration camps. Mysterious fire broke out in the parliamentary building of Germany. Hitler sent his enemies to concentration camps. To concentration camps. It was a jail. It was just like a jail surrounded by electrical wires. It was just like a jail surrounded by concentration camps. It was just like a jail. Jail ki tarah thi. Surrounded by electrical wires. Electrical wires. In 1928, elections were held in Germany. Nazi party got 2.6% vote. In 1932, elections were again held in Germany after 4 years. Dubara elections were, Nazi party got 37% vote and became the winner. President Hindenburg called Hitler. He wanted to make Hitler Chancellor of Germany, just like Prime Minister of Germany. Hitler was not happy with this. Mysterious fire broke out in the parliamentary building of Germany. And Hitler sent his enemies to concentration camps. February, May, mysterious fire broke out in parliamentary building of Germany. Hitler ne apne enemies kahan bhej diye? Concentration camps, just like a jail surrounded by electrical wires. And on 3rd March, on 3rd March 1933, क्योंकि अब वेमर रिपब्लिक का रूल खत्म होना, मैंने कल बताया था 1919 to 1933 रूल ऑफ वेमर रिपब्लिक. एंड ऑन 3rd March 1933 हिटलर पास्ड एन इनेबलिंग एक्ट. यू हैव टू लर्न दिस फॉर 1 मार्क क्वेश्चन. इनेबलिंग एक्ट. एंड ऑन 3rd March
1933 हिटलर पास्ड एन इनेबलिंग एक्ट, उसने इनेबलिंग एक्ट पास कर दिया। बाय दिस ही सस्पेंडेड द सिविल राइट्स गिवन टू द पीपल बाय विमेन रिपब्लिक। By this is suspended the civil rights given to the people by Weimar Republic. He brought media, economy, army, judiciary of Germany under his control. देखो सब कुछ अपने अंडर ले गया। He brought मीडिया, मीन्स मीडिया पे भी रिस्ट्रिक्शंस लगा दी, फ्रीडम ऑफ मीडिया नहीं दी। ही ब्रॉट मीडिया, आर्मी, इकोनॉमी एंड जुडिशरी ऑफ जर्मनी अंडर हिज कंट्रोल। फर्स्ट ऑफ ऑल, जैसे ही इनेबलिंग एक्ट पास किया, ही सस्पेंडेड द सिविल राइट्स गिवन टू द पीपल बाय वेमर रिपब्लिक। इट मीन्स वेमर रिपब्लिक ने तो लोगों को राइट्स दिए हुए थे, ठीक है। हिटलर ने तो आते ही सबसे पहले उनके राइट्स ही छीने। Hitler suspended the civil rights given to the people by Weimar Republic. Then he brought media, economy, army and judiciary of Germany under his control. He declared himself the dictator of Germany. Ab wo ban gaya dictator. Enabling that led to the destruction of democracy. Enabling Act led to the destruction of democracy and the establishment of dictatorship in Germany. Enabling Act led to the destruction of democracy and establishment of dictatorship in Germany. अब जर्मनी में डिक्टेटरशिप आ गई। अब हिटलर है सब कुछ वहां पे। किसका रूल एंड हुआ? वेमर रिपब्लिक। सो टाइम पीरियड ऑफ वेमर रिपब्लिक 1919 to 1933। अब आ गया हिटलर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप टॉपिक करोगे हिटलर्स यूथ। अब सब कुछ हिटलर के अकॉर्डिंग होना है वहां पे। हिटलर्स यूथ, राइट नोट ऑन हिटलर्स यूथ। हिटलर वांटेड टू हैव हिज फुल कंट्रोल ऑन यूथ। हिटलर अपना पूरा होल्ड किस पे रखना चाहता था? यूथ पे, यंगस्टर्स पे, जो यंग बच्चे थे उन पे होल्ड रखना चाहता था। हिटलर वांटेड टू हैव इट्स होल्ड ऑन यूथ। फॉर दिस, अब इसके लिए उसने क्या क्या किया? ही केप्ट एन आई, पॉइंट्स में ही करना सारा। फॉर दिस ही केप्ट एन आई ऑन द स्कूलिंग ऑफ द चिल्ड्रन। आप सोचो, आप हिटलर का यूथ हो, ठीक है, आपको वो अपने अंडर लाना चाहता है, तो आपको वो क्या क्या सिखाएगा कि आप जब स्कूल से बाहर आओ तो आप हिटलर के फॉलोअर बन जाओ, आप उसे भगवान मानना शुरू कर दो, आप ऐसा क्या वो सिखाया जाएगा स्कूल में? आप जैसे बच्चों को उसने अपने अंडर किया, यंग को अपने अंडर किया उसने, क्योंकि वही उसके सोल्जर्स बनते थे आर्मी के। हिटलर वॉन्टेड टू have his full control over the youth of Germany. For this, he kept an eye on the schooling of children. अब उसने बच्चों की schooling पे ध्यान दिया। Point में, in schools, Nordic German Aryan children, मैं बताती हूँ, ये हम बाद में और भी करेंगे, ये lesson linked नहीं है। Is it clear? ये lesson जो हम कर रहे हैं, it's not linked. अगर हम link के according जैसे book में दिया करेंगे तो आपको समझ नहीं आना फिर। तो इसमें आप बताओगे
Nordic, German, Aryans. Nordic, German, Aryans. Hitler wanted to keep an eye on the schooling of the children. Yeah, he kept an eye on the schooling of the children. He did not allow Nordic, German, Aryan children, ब्रैकेट में लिखोगे प्योर ब्लडेड जर्मन. ही डिड नॉट अलो नॉर्डिक जर्मन आर्यन चिल्ड्रन, आर्यन ए आर वाई एन, नॉर्डिक जर्मन आर्यन चिल्ड्रन ब्रैकेट में प्योर ब्लडेड जर्मन, प्योर मदर भी जर्मन की फादर भी जर्मन का, दोनों जर्मन के, क्योंकि वहां पे जूस जिप्सिस ब्लैक्स भी रहते थे, तो अगर एक बीच में से मदर फादर में से एक ज्यूज होता तो वो प्योर ब्लडेड नहीं होते थे बच्चे. तो ही डिड नॉट अलो नॉर्डिक जर्मन आर्यन चिल्ड्रन, प्योर ब्लडेड जर्मन ब्रैकेट में, टू प्ले विद ज्यूज चिल्ड्रन. टू प्ले विद किसके साथ इनको नहीं खेलने देता था? ज्यूज चिल्ड्रन. He did not allow Nordic German Aryan children bracket में pure blooded German with Jewish children. ये हम बाद में करेंगे. He considered them at the top rank. He considered them at the lowest rank. इन्हें कहता था, सुन लो सिर्फ, इन्हें कहता था desirable children, भगवान की विश से पैदा हुए बच्चे, God gifted बच्चे. इन्हें कहता था undesirable बच्चे, नहीं चाहिए थे फिर भी पैदा हुए धरती पे ऐसे. तो इन्हें कहता था, इन्हें फर्स्ट रैंक पे रखा, इन्हें लोअस्ट रैंक पे रखा, ये हम करेंगे उसकी आइडियोलॉजी. इन्हें कहता था डिजायरेबल, इन्हें कहता था अनडिजायरेबल, इन्हें कहता था गॉड गिफ्टेड, उन्हें कहता था नो राइट टू लिव ऑन दिस अर्थ, ऐसी वाली थिंकिंग थी. अब नेक्स्ट, ही एक्सपेल्ड ज्यूस टीचर्स फ्रॉम द स्कूल्स. He did not allow Aryan children to sit with Jews. Aryan बच्चों को Jews के साथ बैठने ही नहीं देता था. Jews children were not allowed to sit on the benches. They had to stand at the back in the class. Jews बच्चे क्लास में बैठ नहीं सकते थे, सिर्फ Aryan बच्चे benches पे बैठते थे. Jews children had to stand at the back of the class. They were not allowed to sit in the class. उन्हें क्लास में बैठने भी नहीं देते थे. नॉर्डिक बच्चों को ही बेंचेस पे बैठने का राइट था, खेल भी नहीं सकते थे इकट्ठे. He introduced a new subject in schools that was racial science. Racial science. Racial science. Aryan children were taught from the very beginning to hatred the Jews. Aryan children were taught from the very beginning to hate the Jews. Aryan बच्चों को beginning से ही सिखाया गया to hate the Jews. They were taught to worship Hitler. उन्हें बचपन से ये बातें सिखाई गई, बच्चों को ये बातें सिखाते होते थे, hate the Jews, worship Hitler. Stereotypes were made. Stereotypes पता है ना, negative thinking होना किसी के लिए. Stereotypes were made. Stereotypes, can you write? Stereotypes were made. Stereotypes were made in maths classes. Stereotypes were made in maths classes for Jews. While teaching, maths teacher
stereotypes were made in maths classes for Jews. While teaching, maths teacher taught children to draw six just like the nose of Jews. देखो कितना मजाक उड़ाते थे Jews बच्चों का. While teaching maths children asked students to draw six just like the nose of Jews. पढ़ाते वक्त मैथ्स टीचर बच्चों को कहती होती थी सिक्स ड्रॉ करो और फिर मजाक उड़ाते थे सिक्स कैसा जस्ट लाइक द नोज ऑफ ज्यूज. स्टीरियोटाइप्स वर मेड इन द मैथ्स क्लासेस फॉर ज्यूज. व्हाइल टीचिंग मैथ्स टीचर टॉट चिल्ड्रन टू ड्रॉ सिक्स जस्ट लाइक द नोज ऑफ ज्यूज. बॉक्सिंग वॉज मेड कंपल्सरी फॉर आर्यन चिल्ड्रन. आर्यन बॉयज लिखना. Boxing was made compulsory for Aryan boys because Hitler wanted to make them iron-hearted. Boxing was made compulsory for Aryan boys because Hitler wanted to make them iron-hearted. Iron-hearted banana chahta tha unhe. Girls were taught to be kind as they had to look after the families. Girls were taught to be, Aryan girls were taught to be kind as they had to take care of the families. At the age of 14, Aryan boys had to do physical labor. At the age of 14, Aryan boys had to do physical labor because Hitler wanted to make them physically fit. Iron hearted bhi banana chahta tha, un bachchon ko physically fit bhi banana chahta tha. एट द एज ऑफ, जैसे ही वो बच्चे 14 के होते, इनके 14 से पहले वाली स्कूलिंग को कहते थे जंग वोल्क. रहने दो, बाद में एमसीक्यू में कर लेंगे जंग वोल्क, नहीं तो एक क्वेश्चन पे आपको क्रैमिंग करनी पड़ेगी बीच में. क्रैमिंग नहीं मैं चाहती, कोई बात नहीं, इसको हम वन मार्क में कर लेंगे कि जंग वोल्क किसको कहते थे. ब्लो 14 वाली जो स्कूलिंग होती थी, लिविट 10 साल से बच्चे जो होते थे जंग वोल्क. चलो तो इसमें आप बताओगे, एट द एज ऑफ 14 चिल्ड्रन आर्यन boys had to do physical labor because Hitler wanted to make them physically fit. Then, after schooling, these children joined the German army. तो आर्मी देखो किसकी फॉलोअर हुई, हिटलर. बिकॉज ये बच्चे क्या पढ़ के आए थे, वर्शिप हिटलर, हेट्रेड द ज्यूज. तो आर्मी वैसे भी स्ट्रांग थे, फिजिकली फिट थे ये लोग, क्योंकि इनसे फिजिकल लेबर करवाई जाती थी स्कूल में, एंड साथ में बॉक्सिंग सिखाई गई इनको. तो ये लोग आयरन हार्टेड भी थे, फिजिकली फिट थे, ये लोग बन के हिटलर थे सोल्जर्स. एंड दिस इज अबाउट हिटलर्स यूथ. ये थी हिटलर की यूथ. Because Hitler wanted to have his full control of the youth. So youth pe apna pura hold rakhna chahta tha. That's why usne schooling pe nazar rakhi. Ab aapko schooling ke points sare learn hone chahiye. Iske liye usne kya kya kiya. Sabse pehle to usne bachchon ko school mein discriminate kiya. Usne bachchon ke saath. Usne discrimination sikhaya kisko? Nordic Aryan bachchon ko. Nordic Aryan bachche kaun the? Pure blooded German children. ठीक है. फिर हिटलर ने किनके साथ डिस्क्रिमिनेट किया? ज्यूज बच्चों के साथ. ज्यूज चिल्ड्रन वर नॉट अलाउड टू सिट इन द क्लासेस, दे हैड टू स्टैंड एट द बैक. ज्यूज टीचर वर एक्सपेल्ड फ्रॉम द स्कूल. आई हैव टोल्ड यू सो मेनी पॉइंट्स, डिपेंड अपॉन योर विश. आपके कोई भी आप इसमें से पॉइंट्स उठा के अपना क्वेश्चन प्रिपेयर कर सकते हो. नो नीड टू क्रैम, आपने अंडरस्टैंडिंग के साथ करना है. आपको स्टोरी पता होनी चाहिए, देन यू कैन फ्रेम इट.
yourself, you can frame points yourself. ठीक है, फिर बॉक्सिंग कंपलसरी की, किसके लिए कंपलसरी की, फॉर आयरन चिल्ड्रन, बिकॉज क्यों कंपलसरी की, बिकॉज ही वांटेड टू मेक देम आयरन हार्टेड. और क्या क्या किया उसने, हिटलर ने साथ में फिजिकल लेबर करवाई, जैसे ये आयरन बॉयज 14 के होते हैं तो दे हैड टू डू फिजिकल लेबर. फिजिकल लेबर क्यों करवाता था, बिकॉज ही वॉन्टेड टू मेक दैम क्या बनाना चाहता था, फिजिकली फिट. तो इन्हें क्या ज्वाइन की, आर्मी, आर्मी ज्वाइन करते थे ये लोग. और आर्मी जो थी वो हिटलर की फॉलोअर थी, बिकॉज फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग ये बच्चे क्या पढ़ के आए थे, वर्शिप हिटलर, हेटरेड द ज्यूज. ठीक है, अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक. एक बात, अगर किसी को जो मैंने जितना अभी तक करवाया, इफ यू आर हैविंग एनी प्रॉब्लम यू कैन टेल मी, प्लीज यू कैन आस्क. फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव डन फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, वो उसमें से वन मार्क क्वेश्चन बनेंगे सारे. जर्मनी वॉज एट गुड पोजिशन, बट when US entered Germany got defeated, then ruler Kaiser William fled to other country. ठीक है, and parliamentary of Germany met at Weimar, decided to frame the constitution for Germany on federal lines. अब Weimar Republic was formed, क्योंकि वो Weimar town में बनी थी इसलिए उसका नाम पड़ गया Weimar Republic. Weimar Republic ने आते ही सबसे पहले क्या किया, Treaty of Versailles को साइन किया. अब वो ट्रीटी जर्मनी की फेवर में नहीं थी, दैट वाज नॉट इन द फेवर ऑफ जर्मनी, इट वाज डिसग्रेस ट्रीटी, इट वाज अगेंस्ट द प्रेस्टीज ऑफ जर्मनी. एंड वेमर रिपब्लिक साइन दैट ट्रीटी, तो वेमर रिपब्लिक आते ही लोगों के मनों से उतर गई. वेमर रिपब्लिक बिकेम अनपॉपुलर इन इट्स बिगनिंग. पेपर में क्वेश्चन आता होता, व्हाई वेमर रिपब्लिक बिकेम अनपॉपुलर इन इट्स बिगनिंग, यू हैव रिटन सो मेनी पॉइंट्स. आप कैसे भी करके कोई भी 5-6 पॉइंट्स बना के अपना आंसर प्रिपेयर कर सकते हो, व्हाई वेमर रिपब्लिक बिकेम अनपॉपुलर. यू कैन राइट के देयर वर सो मेनी डिफेक्ट्स इन द वेमर कॉन्स्टिट्यूशन. फिर आप बता सकते हो फाइनेंशियली क्रश थी, पैसा ही नहीं था, वार फाइन कहाँ से देती, है ना. फिर आप बता सकते हो केसर विलियम टुक लोन व्हाई पार्टिसिपेटिंग इन द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर एंड ही हैड टू पे इन दैट फॉर्म ऑफ गोल्ड. तो ड्यू टू दिस वेमर रिपब्लिक, व्हेन वेमर रिपब्लिक पेड द लोन, द गोल्ड रिजर्व्स ऑफ जर्मनी गॉट डिप्लीटेड, तो इसलिए भी लोग उसके अगेंस्ट हो रहे थे. ठीक है, ऑन द अदर हैंड हिटलर वॉज बिकमिंग पॉपुलर, तो ये भी उसकी अनपॉपुलरिटी का एक रीजन था. कल को हमारा कोई भी, हमारी जो भी गवर्नमेंट है, दूसरी कोई गवर्नमेंट पॉपुलर होना शुरू हो जाए लोगों में, तो ये वाली गवर्नमेंट तो अनपॉपुलर होती जाएगी ना, दैट्स द रीजन. तो हिटलर वॉज बिकमिंग पॉपुलर. फिर आप बता सकते हो तब के लोगों के विश्वास ही नहीं थे, डिक्टेटरशिप में बिलीव करते थे. तो फिर आप बता सकते हो कि इकोनॉमिक क्राइसिस भी आ रहे थे जर्मनी में, जर्मनी में इकोनॉमिक, जर्मनी क्या पूरे वर्ल्ड में इकोनॉमिक क्राइसिस थे. ठीक है, तो नेक्स्ट इकोनॉमिक क्राइसिस ईयर्स आपको याद रखने हैं, 1929 टू 32 ये इकोनॉमिक डिप्रेशन के ईयर्स हैं पूरे वर्ल्ड में. और आपको याद रखना है कि इसमें जर्मनी वर्स्ट सफरर थी, क्योंकि बाकी कंट्रीज को तो लॉस हुए, लॉस सबको हुए थे, सब में इकोनॉमिक क्राइसिस, बट जर्मनी को तो कितना फाइन देना था, इंडस्ट्रियल टाउन तक उसके पास नहीं गए, तो जर्मनी वाज द वर्स्ट सफरर. जर्मनी में वैसे भी अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा हो चुकी थी. यूएस ने अगर डिसीजन लिया भी कि उसकी हेल्प करेगा बाय साइनिंग डेविस प्लान, बट इकोनॉमिक क्राइसिस केम इन यूएस ऑल्सो, तो यूएस भी हेल्प नहीं कर पाया, तो यूएस की भी वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज क्रैश हो गई, बैंक्स कोलैप्स, बिजनेस केम डाउन, इंडस्ट्री शट डाउन. सो दीज वर द प्रॉब्लम्स ड्यूरिंग इकोनॉमिक डिप्रेशन. तो नेक्स्ट उसके बाद आपने किया हाउ हिटलर बिकेम पॉपुलर. अब हिटलर था कौन और कैसे पॉपुलर हुआ. हिटलर का बर्थ पहले तो ऑस्ट्रिया में हुआ 1889 में. ठीक, फिर आपने बताना है कि हिटलर जो था वो एक पुअर फैमिली को बिलोंग करता था, बट ही बिकेम डिक्टेटर. पुअर फैमिली को बिलोंग करते हुए भी क्या बना, जर्मनी का डिक्टेटर. अब कैसे, ड्यूरिंग एक ऑर्डनरी सो ही वॉज ऑर्डनरी सोल्जर इन जर्मन आर्मी. हॉस्पिटल में था जब ट्रीटी ओवर सेल साइन हुई थी, उसे बहुत दुख हुआ था कि ये ट्रीटी क्यों साइन हुई, अगर वो कहता अगर मैं बाहर होता तो शायद साइन नहीं होने देता. सबसे पहले उसने जर्मन वर्कर्स पार्टी बनाई, यही पार्टी बन गई नेशनल सोशलिस्ट वर्कर्स पार्टी, बाद में यही पार्टी वॉज रीनेम्ड एज नाजी पार्टी. ठीक है, तो ये हिटलर की पार्टी बन गई. अब हिटलर पॉपुलर होता चला गया, गुड स्पीकर था, अच्छी पर्सनैलिटी थी, न्यू हाउ टू अट्रैक्ट पीपल. जो एक पॉलिटिशियन में आपको के कैपेबिलिटीज होनी चाहिए सारी हिटलर में थी. पीपल लाइक्ड हिम, पीपल कॉल्ड हिम मैसेंजर सेंट बाय गॉड, पीपल कॉल्ड हिम मसीहा, लोग उसे मसीहा कहते होते थे. फिर आपको ये भी बताना है कि हिटलर ने कहा कि वुड टुक पीपल आउट ऑफ द डिस्ट्रेस सिचुएशन. जर्मनी के लोग एक बहुत पुअर कंडीशन में थे,
Hitler promised that if he would come in power, he would take them out of the distressed situation. He would bring back the dignity of the Germany. और वो डिग्निटी कैसे लाएगा जर्मनी की? By denouncing the terms of the Treaty of Versailles. उसने कहा मैं टर्म्स ही तोड़ दूंगा. Denouncing the terms of the Treaty of Versailles. उसने कहा सारी टर्म्स मैं तोड़ दूंगा, मैं एक भी नहीं फॉलो करूंगा. और ये सब कुछ उसने किया भी. ये नहीं है कि उसने नहीं किया. He did lot of work for the development of Germany. हम करेंगे reconstruction of Germany under Hitler. हमने करना है ये टॉपिक. उसने सारे अपने ये जो प्रोमिसेस थे पूरे किए. बट उसने एक बात गलत की ना, तो उसने डिस्क्रिमिनेशन किया. क्योंकि उसको उसके व्यू के अकॉर्डिंग ना जर्मनी सिर्फ प्योर ब्लडेड लोगों के लिए है, इसमें मिक्स जो लोग हैं वो नहीं रह सकते. ही डिस्क्रिमिनेटेड देम. तो ये उसने गलतियां की. तो हिटलर के जो आप कहोगे कि हिटलर पॉपुलर होता चला गया. यूथ को उसने कहा मैं ब्राइट फ्यूचर दूंगा. यूथ ऑफ जर्मनी टर्न टुवर्ड्स क्राइम ड्यूरिंग वेमर रिपब्लिक. तो उसने कहा था मैं यूथ को ब्राइट फ्यूचर दूंगा. तो ऐसे वाले प्रोमिसेस हिटलर को लोगों में पॉपुलर बनाते चले गए. और अब पॉपुलर तो हुआ, पावर में कब आया? इलेक्शंस के थ्रू. पहले हुए 1928 में, पावर में नहीं आया, बहुत कम वोट मिले. फिर 32 में इलेक्शंस हुए. तो तब तक ये 37% वोट ले गया, सबसे ज्यादा वोट्स, एंड बिकेम विनर. तो प्रेजिडेंट हिंडनबर्ग ने हिटलर को बुलाया टू मेक हिम द चांसलर ऑफ जर्मनी. बट हिटलर वॉज नॉट सेटिस्फाइड. वो एक प्राइम मिनिस्टर बनके एक पार्लियामेंट्री फॉर्म के अंडर काम करना नहीं चाहता था, क्योंकि रूल तो वेमर रिपब्लिक कर रही थी. तो हिटलर डिडंट वॉन्ट टू बिकम चांसलर. तो वो तो डिक्टेटर बनना चाहता था. दैट्स व्हाई मिस्टीरियस फायर कहते ब्रोक आउट इन द पार्लियामेंट्री बिल्डिंग ऑफ जर्मनी. बाद में इसने अपने एनिमीज के नाम लगा दिए ना कि इन्होंने लगाया, इन्होंने किया सब कुछ. दैट्स व्हाई सेंट हिज एनिमीज टू द कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स. उनका ही नाम लगा के उन्हीं को भेज दिया कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स. अब एनिमीज भी चले गए. एनिमीज किधर चले गए? कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स. क्या थे कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स? नाम से तो कैंप है, बट कैंप तो था नहीं. जेल सराउंडेड बाई इलेक्ट्रिकल वायर्स, वहां भेज दिया. और पीछे से क्या पास कर दिया? इनेबलिंग एक्ट ऑन 3rd March 1933. अभी सेक्ट के अकॉर्डिंग डेमोक्रेसी की डिस्ट्रक्शन हुई एंड डिक्टेटरशिप जर्मनी में एस्टैब्लिश हो गई. अब डेमोक्रेसी की डिस्ट्रक्शन एंड क्या क्या किया? सस्पेंडेड सिविल राइट्स गिवन टू द पीपल, ब्रॉट मीडिया, इकोनॉमी, जुडिशरी, आर्मी अंडर हिज कंट्रोल. इतना सब कुछ कर लिया उसने, देखो. और बन गया डिक्टेटर ऑफ जर्मनी. अब डिक्टेटर बनने के बाद लोगों को अपनी फेवर में लाना है. कैसे कैसे आइडिया स्प्रेड किए? उसकी नाजी आइडियोलॉजी क्या थी? हाउ ही प्रीस्ट हेटेड फॉर ज्यूज, हाउ ही प्रीस्ट हेटेड फॉर द ज्यूज मदर्स आल्सो. ज्यूज मदर्स एंड आर्यन मदर्स में कैसे डिस्क्रिमिनेट उसने किया? ये सारे टॉपिक हमारे रहते हैं वेरी इंटरेस्टिंग. ऐसा कुछ भी नहीं है इसमें, कोई भी टफ टॉपिक नहीं है. रिकंस्ट्रक्शन की उसने. रिकंस्ट्रक्शन में आपने वही वही बताना जो जो अलाइड पावर्स लेके गई. इंडस्ट्रियल टाउन्स वापस लेके आया, ठीक है. साथ में उसने सुपर हाईवे बनाई थी जर्मनी में. वॉक्सवेगन कार की एक इंडस्ट्री सेटअप की थी जर्मनी में. तो हिटलर के पीरियड में वर्कर्स कारों में आते होते थे काम पे. हिटलर के पीरियड में वर्कर्स जो थे कार में काम करने आते होते थे, बिकॉज कार के रेट बहुत डाउन कर दिए थे इसने. एंड वर्कर्स कारों में काम करने आते थे, वर्कर्स के वेजेस बढ़ा दिए, वर्कर्स कारों में काम करने आते थे. इतना उसने डेवलपमेंट की. बट डिस्क्रिमिनेट किन के साथ कर दिया? ज्यूज, जिप्सीज एंड ब्लैक्स के साथ. Jews, Gypsies and Blacks, they were worse sufferers. और साथ में उन लोगों के साथ who were not physically and mentally fit. जो physically and mentally fit नहीं होते थे, Hitler was on the view that these people had no right to live on this earth. वो कहता था these people are against the wish of the God and they had no right to live on this earth. देखो, जो physically fit नहीं है, जो mentally fit नहीं है, उसको भी कहता था no right to live on this earth. Because he wanted to make Germany a strong nation. Strong nation बनाना चाहता था अपनी youth के साथ. ठीक है, तो ऐसा था हिटलर. आज आपने सिर्फ हिटलर यूथ तक टॉपिक लर्न करने हैं, ठीक. नेक्स्ट वी विल डू ऑन टुमारो.